द फजी हेलीकॉप्टर। बार्नी एक ऐसा गोल्डन रिट्रीवर था जिसे पक्का यकीन था कि वह एक कुत्ता नहीं बल्कि एक मिसप्लेस्ड ईगल है। जहाँ दूसरे कुत्ते पार्क में बॉल के पीछे भागते रहते थे, बार्नी अपने लंबे लंबे कानों को इतनी ज़ोर से फड़फड़ाता था कि वह एक फजी हेलीकॉप्टर जैसे दिखने लगता था। उसकी बेस्ट फ्रेंड मिटन्स, जो एक चिड़चिड़ी बिल्ली थी, उसे हमेशा जज करती रहती थी। मिटन्स कहती, बार्नी तेरा शरीर आलू जैसा है और वज़न 30 किलो, तो उड़ेगा नहीं, बस ज़मीन में गड्ढा कर देगा। लेकिन बार्नी फुल कॉन्फिडेंस में था। उसने एक पुराना स्विमिंग चश्मा पहना और पास से गुजर रहे कबूतर को चैलेंज दिया, वॉच मी बर्डी, अब असली पायलट की बारी है। बार्नी ने अपना लॉन्च पैड चुना, बगीचे की एक ऊंची बेंच। उसने एक जोरदार दहाड़ मारी, आंखों पर चश्मा सेट किया और पूरी ताकत से हवा में टेक ऑफ कर लिया। पूरे 2 सेकंड के लिए बार्नी को लगा कि वह बादलों को छू रहा है। उसे हवा अपने फर में महसूस हुई। तभी ग्रेविटी ने उसे याद दिलाया कि वह एक भारी कुत्ता है। बार्नी सीधा लीव्स के ढेर में ओ करके गिरा। मिटन्स हंसते हंसते बार से नीचे गिर गई, लेकिन बार्नी जब बाहर निकला तो उसके चेहरे पर एक हीरोइक स्माइल थी। उसने लीव्स झटकते हुए कहा, मिटन्स, मैं गिरा नहीं, इसे टैक्टिकल लैंडिंग कहते हैं। कम से कम मेरे पैर ज़मीन पर तो नहीं थे। मोरल: भले ही आप उड़ने के लिए न बने हो, लेकिन अगर आपके अंदर हिम्मत है तो गिरना भी एक एडवेंचर बन जाता है। लाइफ में बस कूदने का जज्बा होना चाहिए। लैंडिंग तो लीव्स में भी मज़ेदार हो सकती है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।